फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अपोलो होम्योपैथी। फ्रेंड्स, आज अपोलो होम्योपैथी में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज फिर से एक वीडियो आपके लिए पेश करने जा रहा हूं, जो कि बहुत ही अच्छा है, काफ़ी लोगों को हेल्प करेगा। तो फ्रेंड्स, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें, अधिक से अधिक शेयर करें। तो फ्रेंड्स, एक चीज़ और आपको बता दूं कि इसमें काफ़ी लोग कमेंट्स करते हैं कि सर ये दवा कहाँ मिलेगी, किस मेडिकल स्टोर पर मिलेगा। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये होम्योपैथिक चैनल है, होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं तो होम्योपैथिक स्टोर पे ही मिलेंगी। इसलिए जो भी भाई बंधु अगर देख रहे हैं उनको मेडिसिन की ज़रूरत है तो होम्योपैथिक स्टोर पे जाके ही खरीदें। तो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है टिनिटस। कानों में एक प्रॉब्लम होती है टिनिटस, ये क्या है, इसका रोकथाम क्या है, इसका उपचार क्या है, इसका लक्षण क्या है, इसी पर चर्चा करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं टिनिटस। तो फ्रेंड्स, टिनिटस, अब आपको मैं बता देता हूँ टिनिटस क्या होता है। फ्रेंड, टिनिटस जो है कानों की बीमारी होती है, इनर ईयर की, जिसमें लक्षण क्या आते हैं टिनिटस में। आपके कानों में रिंगिंग सी आवाज़ होती है, बीजिंग सी होती है, हिजिंग होती है, इस तरह की आवाज़ें कानों में आना, एक परसेप्शन होता है कि कान में हमारी कुछ आवाज़ सी आ रही है। कुछ लोग मरीज आते हैं, कहते हैं डॉक्टर साहब हमारे कानों में आवाज़ सी आ रही है, कभी घंटी सी बजती है, कभी सै सै की आवाज़ आती है, कभी ऐसा लगता है कि कुछ गुनगुना रहा है। इस तरह से कानों में कई तरह की आवाज़ आती है, हर लोगों में अलग अलग तरह की आवाज़ें आ सकती हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें बता दें कि इसमें कम से कम 5-6 लोगों में एक लोगों को ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। कभी कुछ लोगों को हफ्ते 10 दिन के लिए होती है, कभी 1 महीने के लिए होती है, कभी काफ़ी पुराना हो जाता है, लोगों में चलता रहता है। यही टिनिटस होता है फ्रेंड। तो फ्रेंड्स, पहले सबसे पहले मैं बता दूं ये टिनिटस होता क्यों है। फ्रेंड, टिनिटस जो है ये खुद अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, बीमारी का सिम्टम होता है। जैसे कि किसी को सर में चोट लग गई, उसकी वजह से टिनिटस हो सकता है। एयर वैक्स जो कानों में जमा ढेर सारा जमा हो जाए, उसकी वजह से हो सकता है। और जो है एज रिलेटेड है, उसमें भी हो सकता है ये। और उसके साथ सर में चोट लग गई, इसकी वजह से भी हो सकता है। ईयर वैक्स की वजह से हो सकता है। एज रिलेटेड, अगर आपकी एज जो है एबव 55 साल है, उसकी वजह से भी टिनिटस की प्रॉब्लम आती है। और अगर जो है कानों में, अगर आप बहुत शोर शराब वाले एरिया में रहते हैं, बहुत ज़्यादा शोरगुल एरिया में रहते हो, इसकी वजह से उनमें प्रॉब्लम आती है। या जो है म्यूज़िक, जो है म्यूजिशियन जो है, या आपका कोई ऐसा काम है जो म्यूज़िक पार्टी वाला है, या जो जहाँ पे शोर शराबा होता है वहाँ का अगर आपका काम है, या जो ट्रैफिक पुलिस है जहाँ बराबर की कानों में शोर आ रही है, उन लोगों में ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये फ्रेंड्स कुछ कारण होते हैं जिनकी वजह से टिनिटस होता है। इसमें अब मैं बता दूं इसके अंदर होता क्या है। फ्रेंड्स, सबसे पहले ये जानना जरूरी कि स्ट्रक्चर क्या है हमारे कानों की। हमारे कान में 3 पार्ट होते हैं, आउटर, मिडल और इनर। जो आउटर पार्ट ये जो होता है ईयर पिन्ना, ये आउटर पार्ट है। इसके बाद एक नली सी होती है जिसको मिडिल ईयर बोलते हैं। और मिडिल ईयर इनर ईयर के बीच में जो है 3 हड्डियां आपस में जुड़ी हुई होती है। जुड़ी क्या होती है, एक दूसरे से सटी हुई होती है। बैरियर काम पे वहाँ पे जो है कानों का पर्दा होता है। उसके बाद इनर ईयर होता है। इनर ईयर फ्रेंड्स जो है टीनी, टीनी मतलब होता है छोटे छोटे जो रोए होते हैं, वो वहाँ पे होती है। तो फ्रेंड्स, रोओं का बहुत ज़्यादा हमारे शरीर में काम है, जैसे कानों में है, या ये आँख के पलकों पे है, ईयर में है, ये सब काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। तो फ्रेंड्स, जो कान में टीनी टीनी जो होते हैं, जो बाल होते हैं, उनका काम है इलेक्ट्रिक इम्पल्स को जो है कानों से जो है ब्रेन तक सप्लाई करते हैं। अगर वो कभी टूट जाए या मुड़ जाए जो है, तो वो जो है वहाँ पे दिक्कत पैदा करने लगता है। इसी वजह से टिनिटस होता है। तो टिनिटस कारण तो आप जान लें क्या होता है और क्यों होता है। लक्षण भी मैंने आपको बता दिए कि कानों में ढेर सारी आवाज़ आती है, किसी भी तरीके की आवाज़ हो सकती है। और कभी कभी बहुत तेज आवाज़ होती है कि दूसरा कोई भी सो सकता है। तो ये होता है फ्रेंड टिनिटस। इसकी वजह से कभी कभी चक्कर भी आ सकता है आपको, और ज़्यादातर चक्कर ही हो सकता है, और कानों में आवाज़ आ सकती है। ठीक है, ये टिनिटस। अब बात करते हैं इसकी जो मेडिसिन, होम्योपैथिक मेडिसिन है वो क्या होती है, वो कैसे वर्क करेगी, कौन कौन सी वर्क करेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको टिनिटस है तो सबसे पहले आप जो है किसी ईएनटी के पास जाइए, ईएनटी डॉक्टर के पास जाइए, पहले उनसे कंफर्म करिए क्या चीज़ है और क्यों है, क्या बीमारी है, पहले ये जानिए। दवाई लेने से पहले आपको ये पता होना चाहिए आपको कौन सी बीमारी है, क्या बीमारी है। तो ईएनटी डॉक्टर ही चेक करके बताएगा कि आपको टिनिटस है। और एक चीज़ और बता दें प्रिकॉशन के तौर पे कि आप कानों में आपको कुछ नहीं डालना होता है, ना आपको तेल डालना है, ना कुछ नहीं डालना है। और दूसरी बात, कानों को साफ नहीं कराना होता है। जो लोग वैक्स को साफ कराते हैं, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। वो डॉक्टर ही बताएगा कि आपको वैक्स ज़्यादा जमा है, साफ कराने की जरूरत है या नहीं, अपने आप से नहीं कराना चाहिए। ये ऑलरेडी प्रोटेक्टेड होता है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं दवाइयों की। फ्रेंड्स इसमें जो सबसे अच्छी दवाई है लेनी है मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात बायोकेमिक लेनी है, काली सल्फ 6x और काली आयोड 6x। काली सल्फ 6x जो है लेंगे 4 गोली सुबह दोपहर शाम, और काली आयोड लेंगे 6x सुबह दोपहर शाम। और टेल्यूरियम 3x, टेल्यूरियम 3x 2 टैबलेट सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को लेंगे। तो फ्रेंड्स कौन सा लेंगे? टेल्यूरियम 3x सुबह दोपहर शाम, काली सल्फ 6x सॉरी 6x सुबह दोपहर शाम 4 गोली, काली आयोड 4 गोली सुबह दोपहर शाम लेंगे। और लीडम पाल लेंगे 30 में, 2 सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को। और एक दवाई और लेंगे, वो कौन सी लेंगे? मर्कडल, सुबह दोपहर शाम 2 बूंद। तो फ्रेंड्स बस इतनी ही दवाइयाँ लेनी है टिनिटस के लिए। अगर आपकी अभी रिसेंट की प्रॉब्लम है तो 1 हफ्ते में सही हो जाएगी, 10 दिन सही हो जाएगी, अन्यथा आपको जो है 1 महीने 2 महीने लेनी होगी, सही हो जाएगी। एक चीज़ और बता दें फ्रेंड्स, अभी आपको अगर सर्दी जुकाम रिसेंट में होता है तो इसकी वजह से भी कुछ दिनों के लिए टिनिटस होता है, 1 हफ्ते के लिए, तो बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होता वो, अपने आप भी सही हो जाता है, अन्यथा आप 1-2 दिन दवाई लेंगे तो सही हो जाएगा। बाकी अगर काफ़ी क्रोनिक है, काफ़ी दिनों से चल रहा है, तो उसके लिए आपको दवाइयाँ लेनी पड़ती है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। चलिए अगले वीडियो तक का इंतजार करते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।